आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों कि आप फनी टाइप की वीडियो बनाते हो और भाई उसमें आप फनी साउंड को यूज करना चाहते हो, वो भी बिना विदाउट कॉपीराइट वाला फनी साउंड, यानी नो कॉपीराइट फनी साउंड। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि भाई बिना कॉपीराइट वाले फनी साउंड को आप कहां से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए मैं यहाँ पे कोई भी वेबसाइट के जरिए मैं आपको नहीं बताऊंगा कि इस वेबसाइट से आप अपने जो फनी साउंड होता है उसे आप डाउनलोड करके और अपने वीडियो में इसे यूज कर सकते हो। मैं आज आपको बताऊंगा दोस्तों, आप जो भी अपने वीडियो एडिटिंग के लिए आप जो यूज करते हैं ऐप, उसी में से आप फनी साउंड को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये चीज जो भी चीज मैं आपको बताऊंगा वीडियो में एंड तक बने रहिए। मैं आपको फोन के स्क्रीन पे चल के बताऊंगा किस तरीके से आप फनी साउंड को डाउनलोड कर सकते हो बिना विदाउट कॉपीराइट वाले फनी साउंड को। और वो भी दोस्तों कोई भी आपको झंझट नहीं है इसमें, सिर्फ आपको अपना जो भी ऐप है, जिस ऐप से आप अपना जो वीडियो एडिट करते हो, जैसे काइनमास्टर है, तो काइनमास्टर में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना जो फनी साउंड होता है उसे आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको अपने फोन के स्क्रीन पर चलता हूँ, फिर मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि भाई किस तरीके से आपको फनी साउंड को डाउनलोड करना है, वो भी बिना विदाउट कॉपीराइट वाला। क्योंकि भाई आप एडिटिंग भी वहीं से करते हो, तो वहां से आप अगर जो भी चीज को यूज करते हो तो भाई वो बिना विदाउट कॉपीराइट वाला ही होता है, ठीक है। तो आप उसे यूज भी कर सकते हो फनी साउंड इफेक्ट को। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने फोन के स्क्रीन पे। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे भाई मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, अपने काइनमास्टर ऐप को ओपन कर लेना है, ठीक है। जो भी आपके पास सॉफ्टवेयर हो, जो भी आप अपने जो भी ऐप को अपना यूज करते हो वीडियो एडिटिंग के लिए, तो भाई उस ऐप को अपने ओपन कर लेना है। सेम प्रोसेस सब में होता है, तो आपको उस ऐप को ओपन कर लेना है, ठीक है। एंड यहाँ से आपको एक वीडियो सेलेक्ट कर लेना है, तो उसके लिए आपको प्लस वाले सेक्शन पर जाना है, ठीक है। यहाँ से यूट्यूब साइज सेलेक्ट कर लेना है। यूट्यूब साइज सेलेक्ट करने के बाद आपको जो भी अपना यहाँ पे कॉमेडी टाइप का जो भी आपका वीडियो है, उससे पहले सबसे पहले आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ अपना खुद का ही वीडियो, ठीक है। वीडियो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑडियो का एक ऑप्शन मिल जाता है साइड में, तो ऑडियो वाले ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो साउंड इफेक्ट, म्यूजिक के नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे साउंड इफेक्ट, ठीक है। तो साउंड इफेक्ट पे जाना है। साउंड इफेक्ट पे जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कार्टून फनी, ठीक है। तो कार्टून फनी पे आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो काफ़ी सारे आपको यहाँ पे कार्टून फनी टाइप की जो साउंड इफेक्ट होते हैं वो सारे आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। तो सिंपली से आपको यहाँ पर प्ले करना है। प्ले करने के बाद इसको आपको सुन लेना है कि किस तरीके का इसका साउंड इफेक्ट है। उसे आपको अगर ये पसंद आ जाता है भाई, आपके वीडियो के लिए परफेक्ट रहता है, तो इसे आप साइड में आपको डाउनलोड का ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको। तो साइड में डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो भाई ये डाउनलोड होकर आपकी गैलरी में आ जाएगा। तो भाई ये था जो मैं काइनमास्टर ऐप के अंदर से भी आप फनी साउंड को डाउनलोड कर सकते हो बिना विदाउट कॉपीराइट वाला। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लो इसे और यूज करो अपने वीडियो बेफिक्र हो के। कोई भी आपको कॉपीराइट क्लेम वगैरह के कोई झंझट नहीं है यहाँ से, क्योंकि भाई आप अपने काइनमास्टर ऐप के अंदर से वीडियो एडिटिंग के ऐप के अंदर से आप डाउनलोड कर रहे हो। भाई जो चीज़ भी आप अपने वीडियो ऐप के अंदर से यूज करते हो तो भाई उस पर कॉपीराइट क्लेम आने का कोई संभावना नहीं होता है। तो यहाँ से आप डाउनलोड करके और उसे आप यूज कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना है। एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी आपको जरूर सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि भाई यूट्यूब टिप्स से रिलेटेड और यूट्यूब से रिलेटेड आपको इस चैनल पे जानकारी मिलती रहती है। तो चैनल को भी आपको जरूर सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी धमाकेदार वीडियो के साथ। जबकि लिए जय हिंद, जय भारत।